नमस्कार आपण समस्त को स्वागत आमर चैनल बीआर कंप्यूटर के। आज आम गोटे नुआ पीसीटी असेंबल करमा जेन थी कि रहा आमर i3 6th जेनेरेशन प्रोसेसर। तो बजेट तार आमर रोचे 30,000 टू 34,000 भितर बजेट आसवा जेन थी कि आम स्कूल पर्पज हो कि स्टूडेंट माने हो कि ऑफिशियल पर्पज हो कि नॉर्मल फोटोशॉप वीडियो एडिटिंग भी आम ये करें जेन थी कि आमर कॉन्फ़िगरेशन डिटेल्स मुझे बते दूचे काଣା काଣା रहा जे आमर फर्स्ट ऑफ ऑल आमर जेन कैबिनेट आउ एसएमपीएस रहा फिंगर्स तरफ अच्छे RGB C2 फ्लो तार मॉडल नंबर जेन कि USB 3.0 ऑल्सो अवेलेबल। तो फ्रंट साइड तार टॉप साइड दीजिए फ्रंट टॉप रे दीजिए USB 3.0 आउ 2.0 ऑडियो पोर्ट दीजिए और रिसेट स्विच दीजिए पावर स्विच दीजिए। ओके तो फ्रंट साइड आम RGB के चेंज कर पार्मा विथ एसएमपीएस तार संगे अच्छे। तो फिंगर्स कंपनी तो क्वालिटी हवा बेटर रहा टे तार संगे दूसरी आम मॉनिटर जेन कि आमर आसी जाऊँ सैमसंग 24 इंच IPS LED रहा 24 इंच आखिर और ब्लू लाइट फिल्टर ऑप्शन अच्छे ये जेनता कि पढ़ा पढ़ी करवार लगी कि कलर क्वालिटी आ मदरबोर्ड रोचे आमर बायोस्टार तरफ आउे H310 सीरीज रे जेनटा कि चिपसेट लगुचे। तो ये i3 6, 7, 8, 9 जेनेरेशन ये सपोर्ट करवा। सो ये आमर M.2 स्लॉट भी सपोर्ट करवा। फैन इंक्लूडिंग अच्छे WD वेस्टर्न डिजिटल ग्रीन रो आम 480 GB SSD दमा फॉर स्पीड। कर्जर वेनगेन्स आमर RGB दिया होचे जगह 8 GB DDR4 3200 MHz FSB रो आमर दिया होचे रैम टेंडर वाईफाई अडाप्टर दिया होचे जेन कि आम डायरेक्टली मोबाइल लू हॉटस्पॉट ऑन करी आम इंटरनेट रो कनेक्टिविटी पाई परमा। एंटीवायरस दिया होचे क्विकहिल एंटीवायरस प्रो 1 PC 1 ईयर गोटे वर्ष लगे। तो यहाँ हूँ आमर स्पेसिफिकेशन तापर देखमा एसेम्बल केनारे होचे। तो चलो देखमा एसेम्बल करमा आउ आफ्टर एसेम्बल देखमा चेक करी आपको सब डिटेल्स मुझे देखेदेमी। ओके चलो एवं आम प्रोसेसर के फिट करमा जेन i3 6th जेनेरेशन आमर पाखे थिला। तो यहाँ आमर CPU फैन i3 CPU फैन लगे दियाला आउ CPU फैन जेन अच्छे आमर से जगह हमको कनेक्ट करवार अच्छे रैम अच्छे 8 GB। तो कर्जर वेनगेन्स RGB वाला सेटा भी आम फिट करदमा मदरबोर्ड आम फिटिंग कर सारा रैम CPU फैन प्रोसेसर तापर ये आम कैबिनेट लगामा या गोटे कैबिनेट फिंगर्स RGB वाला ये आम असेंबल करमा। ये पावर सप्लाई अच्छे पावर केबल अच्छे SMPS लगवा। तापर यहाँ RGB लाइट लगी ये गोटे अच्छे आटा माने जेनटा USB 3.0 वाला अच्छे यहाँ ऑडियो अच्छे USB तो ये आम बोर्ड के लगामा। देख एडजस्ट फैन आसवा जगह फिटिंग लगी ये आम बोर्ड के लगेदमा। एबे आमर सिस्टम एसेम्बल हो जाइए। तो ये आमर कीबोर्ड माउस कॉम्बो डेल वायरलेस आउ फिंगर्स आम स्पीकर देखबार के पामा। मॉनिटर आमर सैमसंग 24 इंच IPS LED जेन कि देखबार व्यूइंग एंगल बहुत बढ़िया अच्छे क्लियर कलर क्वालिटी रहा। माउस आसीगला डेल रो आउ कीबोर्ड भी आसीगला आमर डेल रो। ये जगह आम देखबार पे RGB जेन आमर रैम अच्छे आउ फाइनाली आमर सिस्टमटा सक्सेसफुली डिलीवरी होगला। ये जगह आम M126A प्रिंटर भी तांको देलु। तो यहाँ हूँ से सिस्टम आपण तो सब देखबार के पाइले आ सिस्टम जेन एसेम्बल टी लंबा वीडियो होगला। जदि आपण मैंने आमर चैनल के भल पाउछन ताले सब्सक्राइब कर दो। आउ बीआर कंप्यूटर बहुत किसी जिनस आपण सेल्स सर्विस ट्रेनिंग होची कंप्यूटर रिलेटेड।